यहाँ लोगों ने बोला है कि जंगली जानवर वगैरह आ जाते हैं। वी आर जस्ट होपिंग एंड प्रे टू गॉड दैट आज कुछ भी अनहोनी ना हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन, माय नेम इज़ विकास एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्फीयर वर्ल्ड ट्रैवलर। और जैसा कि आपसे वादा किया था कि मैंने कहा था जैसी माउंट आएगा हम लोग जाएंगे एक ट्रिप पे। तो अभी माउंट सारे आ चुके हैं और 2 लोग और हैं मेरे साथ में, विक्रम और यतिन चंडीगढ़ से कल ही पहुंच चुका है और अभी सीआर पार्क रुका हुआ है। तो अभी उससे हम अक्षरधाम पे मीटअप करेंगे। फिर उसके बाद हम निकलेंगे सीधा अपनी डेस्टिनेशन की ओर। और मेरे साथ विक्रम है, विक्रम राइड करेगा अपनी 350 क्लासिक और यतिन राइड करेगा अपनी अपाचे RTR। सो देखते हैं, जर्नी काफ़ी एक्साइटेड होने वाली है। हम कैंप करने वाले हैं वहाँ पे। अभी हम लोग गंग नहर के मोड़ पे पहुंच चुके हैं और अभी 11:30 बज रहे हैं। हाँ 9:38 हम घर से निकले थे। तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। हम लोग पुलिस स्टेशन है यहाँ पे और पानी बहुत सुंदर है, देखिए। तो अभी हम 40 किलोमीटर बाद ब्रेक लेने वाले हैं। हाँ। एक्चुअल में विक्रम के बाइक में थोड़ा सा इश्यू हो रहा है, इसी वजह से हमें थोड़ा स्लो चलना पड़ रहा है। बट नो इश्यूज, हम वो इशू भी क्लोज कर देंगे। छोटू को लेके जाएंगे साथ में। तो वहाँ पे हम लोग अभी ब्रेकफास्ट करेंगे, थोड़ा सा हैवी ब्रेकफास्ट करेंगे ताकि लंच के लिए ना रुकना पड़े। मैंने कल से कुछ नहीं खाया है। अभी हम कुंज ढाबा पे आ चुके हैं और यहाँ पे हम ब्रेकफास्ट के लिए रुके हैं। ब्रेकफास्ट में हमें मटर कुलचे, टिक्की, ब्रेकफास्ट नहीं करा तो परांठे। ब्रंच का ही टाइम है यार, अब क्या करें। तो यहाँ पे काफ़ी कुछ खाने को, चाय वाय सब है। मैं 3 बजे तैयार होकर बैठ गया। भाई साहब का फ़ोन मिला रहा, मम्मी ने खाना वाना बना दिया, मैं नहा धो के 3 बजे तैयार। मैंने बोला कि क्या पेट्रोल पंप भी नहीं होगा। मैंने बोला मैंने भी बदला लिया, 3 बजे एक बार पेट्रोल पंप भी नहीं होगा। नहीं सर, फ़ोन बंद कर रखा है। 3 से 6 बजे मैंने अपना फ़ोन बंद किया। भरवा के चले पड़े चक्कर में। मैंने भरवाया कि जानती है। लगता है आज में ओली तो नहीं, बट एटलीस्ट नैनीताल हम पहुंच पाएंगे एंड वी विल डू कैंपिंग ओवर देयर। ये हमारे सनोरिटा कैसे तारों में बंधी हुई है। ये हमारा ब्लैक पैंथर कौन सी है? ये और इसकी रेड हॉक। ओ रेड हॉक, रेड होगी, ब्लैक पैंथर की सनोरिटा होगी यार। ये बेचारा थोड़ा सा बीमार है आज और इसी वजह से थोड़ा सा स्पीड हमें बीच में मॉडरेट करके चलनी पड़ रही है, सॉरी। और हमारा राइडर तैयार हो गया है। ओके बाय बाय गाइस, दैट्स आवर 1 मिनट। बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही थी।
अभी वो रोर कर रही है। मुस्कान देखो, मुस्कान लड़के की। इधर इधर भाई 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 मुस्कान दिखाओ। अरे यार सुबह से पता नहीं क्या क्या हो रहा है हमारे साथ में। हमने ये बिल्कुल नहीं सोचा था। अभी हुआ क्या, वो जो गाड़ी आपको बैक होती हुई दिखाई दे रही है, विक्रम ने अपनी बुलेट वहीं लगा रखी थी और हम फ्यूल भरवाने के लिए रुके हुए थे सामने के पेट्रोल पंप पे। तो ऐसी ये गाड़ी पीछे हो रही थी, विक्रम की बाइक को उसने बिल्कुल देखा ही नहीं और उसमें टक्कर मार दी। विक्रम की बाइक गिर पड़ी, हमने उसे उठाया तो देखा कि बाइक बिल्कुल भी स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रही थी और एक उसका इंडिकेटर भी टूट चुका था। हम तीनों का मूड काफ़ी ख़राब हुआ। तो फिर हमें ये लकीली पास में एक मैकेनिक की शॉप मिली जहाँ पे हम लेके आए, बाइक को ठीक करवाया। साथ में हमने चाय भी पी। यहाँ हमारा एक नया दोस्त भी बना, जैकी, काफ़ी फ्रेंडली डॉग था। तो नए नए रास्तों पे ऐसे नए नए दोस्त मिलते रहते हैं। काफ़ी अच्छा लगा। फ्यूल भरवा रहे हैं अभी, उनका टैंक फुल हो जाए देन चलते हैं फिर अपन लोग। मौसम आज लेकिन बहुत अच्छा है यार, क्या बताएं आज। मैं वही कह रहा हूँ, दिन में अपना अभी धूप है, जब तक खींच लो, शाम को ठंडी हुई ना अकड़ जाएंगे। नहीं कोई नहीं, अभी जितना पॉसिबल होता है यार करते हैं, देखते हैं यार। डन। आलोक भाई क्या करते हैं आप? करता हूँ। अच्छा, बहुत बढ़िया। वीडियो देखता रहता हूँ आप। चलो अगली वीडियो में आप भी आएंगे। आपको पता लग जाएगा नोटिफिकेशन। हाँ, नोटिफिकेशन का पता लग जाएगा। अपने दोस्तों में शेयर करो, कम से कम खर्चे में। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करूँगा। हम आपको कम से कम खर्चे में टूर वाइज बता सकते हैं कि आप कहाँ कहाँ घूम सकते हैं। जी सर, ठीक है, मस्ती पूरी होगी, मस्ती में कोई कंजूसी नहीं। बिल्कुल। ठीक है, साइनिंग ऑफ, टाटा बाय बाय। थैंक यू सर। वी आर कंटिन्यूइंग आवर जर्नी टू ओली। फाइनली पहुंच चुके हैं हम लोग नैनीताल। अभी नहीं, नैनीताल सुबह जाएंगे। तो रास्ते में थोड़ा सा अंधेरा हो गया था, तो रात को यहाँ पे 20 किलोमीटर रह गया, ऐसे तो ज्यादा नहीं है, हाँ। हार्डली 35 मिनट्स का मैक्सिमम बस। अभी पूरा न्यू ईयर सेलिब्रेट करेंगे, अच्छे से केक वेक काटेंगे और फिर उसके बाद कल मॉर्निंग में हम निकलते हैं। केक भी है यार, केक का नहीं पता था मेरे को। ये भी सही है, नया साल शुरू होना है, सोच रहे हैं एक नई अच्छी शुरुआत शुरू से करें हम। तो 2020 में सबका ही, इनफैक्ट सभी बहुत डरे हुए थे जस्ट बिकॉज ऑफ दिस सिचुएशन आल्सो। सो व्हाट वी थिंक यार, नया साल है, कुछ शुरू करते हैं अच्छे तरीके से। सो वी आर एक्चुअली सेलिब्रेटिंग ऑल टुगेदर एंड वी हैव मेट आफ्टर 7 or 8 years आई गेस। सो उम्मीद है आप लोग इस चीज को पोस्ट दिस न्यू ईयर देखोगे तो आप लोग सभी उस टाइम पे हमारी ये विशेष पाओगे। तो आप लोगों को अभी से ही हम विश कर रहे हैं, सो दैट जब आपको उस टाइम मिले ये वीडियो तो आपको लगे कि हाँ हमने टाइम पे आपको विश किया था। और मैं कहना चाहूंगा कि ब्लॉग पूरा देखिएगा, बहुत एडवेंचरस होने वाला है। काफी कुछ हमने सोच रखा है जो हम करने वाले हैं। कैंप वैम्प सब कुछ एवरीथिंग यू विल बी सीइंग। कल का दिन काफी एक्साइटेड होने वाला है हमारे लिए, बहुत ज़्यादा। तो अभी हम खाना वाना खाते हैं, थोड़ा रेस्ट करते हैं, कल सुबह मिलते हैं। अगर कुछ बीच में हुआ तो आपसे शेयर करते हैं। डेफिनेटली बिल्कुल बताएंगे। आपसे फिर रूबरू होंगे बीच में, आपसे फिर मुलाकात होगी। छुपाएंगे कुछ नहीं। आपसे कुछ नहीं छुपेगा बिकॉज वी ऑलवेज वांटेड आवर व्यूअर्स टू लुक इनटू ईच एंड एवरीथिंग। हाँ, आपको वीडियो के अंत में ये भी जरूर बताया जाएगा कि कितने कम खर्चे में हमने ये ट्रिप प्लान करी है। सब कुछ जो चीजें नेसेसरी हैं ऑब्वियसली उन चीजों पे खर्चा हुआ है, बट मिनिमम टू मिनिमम आप कितने में ये ट्रिप प्लान कर सकते हैं या फिर हाथ दुख रहा है मेरा। तालियां। चलो अच्छा, कैसा है? गुड मॉर्निंग एवरीवन, दिस इज डे 2 और हम हैं अभी नैनीताल में। सॉरी अभी नैनीताल पहुंचे नहीं है, नैनीताल अभी जा रहे हैं हम लोग। और रास्ते में हमें एक जगह है, वहाँ पे मैं पिछली बार आया था तो मैंने वो स्पॉट अपने दिमाग में रखा है, वहाँ पे हम कैंपिंग करेंगे अभी। तो रात को हम लोग काफ़ी थक गए थे तो हमने इस वजह से होटल ले लिया। बाकी हमारा प्लान था कल भी हम लोग कैंप करते, लेकिन वो हो नहीं पाया। तो अभी हम दोपहर में जा रहे हैं, कुछ बनाएंगे खाएंगे और इन्जॉय करेंगे। हो सकता है रात को वहीं पे रुकेंगे। तो अभी चलिए देखते हैं कैंपिंग का सीन कैसा होने वाला है। और मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ यार। मैं भी। सो लेट्स गो मीट अप ओवर देयर।
बहुत ज़्यादा फॉग है यहाँ पे। तो अभी हम निकलेंगे यहाँ से यार, काफ़ी ज़्यादा फॉग है सही में, देख सकते हैं आप, विजिबिलिटी बिल्कुल नहीं है। अभी हमें पहाड़ों में चलानी है बाइक तो बहुत स्लो जाना पड़ेगा। चलते हैं अभी। वहाँ मुझे रोड नहीं दिख रहा, पूरा रात को क्लियर था अभी, लेकिन मुझे रोड नहीं दिख रहा वहाँ का। काफ़ी स्लो जाना पड़ेगा यार। चलते हैं, चलो करते हैं एडवेंचर। तो होटल में हमें पार्किंग मिल गई थी यार। पार्किंग उन्होंने ये हमें अपना गोदाम दे दिया था, कहा था यहाँ पे बाइक लगाए, नहीं तो अभी बाइक एकदम गीली हो चुकी होती फॉग के कारण। कल हमने 10 मिनट बाइक छोड़ी थी और वो गीली हो गई थी। तो यहाँ हमें ये हमारा गोदाम पार्किंग एरिया है जो इनका गोदाम है। अरे बाय द वे यार, हैप्पी न्यू ईयर एवरीवन, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर विक्रम। ये भूता हवेली में हमारा विक्रम भाई। भाई हमें करना क्या पड़ेगा अब ये बताओ। करना क्या पड़ेगा, वो बाइक हटानी है, एक बाइक यहाँ पे छोड़ना है, और ये जो लगेज है हम वहाँ पे लेके चलते हैं, और इसमें से जो भी हमें निकालना है निकाल लेते हैं। वहीं निकालें, यहीं निकाल लेते हैं, यहाँ से रहेगा, इस पे रख लेते हैं। जैसे मर्जी, यहाँ पे अंधेरा है थोड़ा, यहाँ पे कुछ छूट छाट जाए वहीं पे कर लेते हैं। वहाँ छूटेगा तो वो कैमरे की नज़र में रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलो वहीं कर लेते हैं, बेटर है। खोलो सामान। ठीक है। Rage on that beat, going crazy. हाय दोस्तों, सो आज 1 जनवरी है 2021 का, एंड वी जस्ट केम आउट फ्रॉम आवर होम ऑन अ वेकेशन सिंस 30th November, December, टू सेलिब्रेट दिस न्यू ईयर। एंड हमने यहाँ पे एक सेटअप किया है, मैं जस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। तो लाइटिंग थोड़ी सी कम है, माफ़ कीजिएगा। ये देखिए हमारा कैंप है, ये हमारा सेटअप है, DSLR सब कुछ हमने सेटअप कर दिया है यहाँ पे। ये हमारी रेड पैंथर है यहाँ पे, ये हमारा रेड हॉक है, ये हमारा चूल्हा एक, वो दूसरा, ये हमारा सामान है यहाँ पे। ये हमारा कैंप रेडी है, कैंप के अंदर सामान है, ये लाइटें हैं इमरजेंसी में। यहाँ लोगों ने बोला है कि जंगली जानवर वगैरह आ जाते हैं। वी आर जस्ट होपिंग एंड pray to God that आज कुछ भी अनहोनी ना हो। although since last 2 days we are facing some issues, बहुत कुछ हमारे साथ घटित हो गया है। हम आपको इस वीडियो के एंड में ज़रूर बताएंगे वो सारी चीज़ें। इवन दो आप मेरे गले में ये पट्टी नोटिस कर रहे होंगे, इवन आई गॉट अ फ्रैक्चर्ड ऑन माई हैंड जस्ट बिकॉज ऑफ दैट यू आर नॉट लुकिंग ओवर देयर आवर थर्ड बाइक, बिकॉज हमने जिस होटल में हम रुके थे,
होटल राही, वहाँ पे हमने अपनी थर्ड बाइक जो है वहाँ पे खड़ी कर दी है और अपना कुछ एक लगेज हमने वहाँ ड्रॉप कर दिया है फॉर द टाइम बिंग। एंड बाय द टाइम हमने कुछ लगेज लेके आए थे जस्ट फॉर दिस कैंपिंग थिंग, तो हम ही अभी यहाँ पे वही सब कर रहे हैं। तो ठीक है, देखते हैं। मेरे दोस्त लकड़ियाँ लेने गए हैं थोड़ी सी और, ताकि हम यहाँ पे अच्छे से बॉनफायर कर सकें, सारी चीज़ें खाना वाना बना के रेडी कर सकें। And by the time it's been going to be late night, so we will finish it up soon, right? So see you guys by the time. See you, tada, bye bye.